नमस्कार साथियों, आज का ब्लॉग होगा नमा शहर से गिरन टायर सर्विस के दुकान में आइए, टायर खरीदिए। आप सभी को सस्ते दामों में मिलेगा टायर। और अभी हम फ़िलहाल काम कर रहे हैं, एक मंजिल है, 3 मंजिल का वहाँ पर काम चल रहा है। जैसे प्लास्टर का काम हो गया, प्लम्बर का काम हो गया, बिजली का काम हो गया। तो अभी यहाँ पर चल रहा है ऐसे काम। हर रोज़ वीडियो देखें, मंडल टायर वीडियो चैनल सब्सक्राइब करके रखें। आप सभी को सभी कंपनी का टायर मिलेगा गिरन टायर सर्विस के दुकान में, गढ़शंकर रोड, नमा शहर। तो बड़े भाई अभी हम दिखा रहे हैं जो प्लास्टर किए हैं। देखिए प्लास्टर कितना अच्छे किया है। आप सभी जब भी प्लम्बर का काम कराएं तो फ्रेंच कंपनी का ही पाइप खरीदें, मजबूत होता है, बहुत मजबूत। तो जितने भी पाइप पड़े हुए हैं फ्रेंच कंपनी का फुल हैवी पाइप है। देखिए फ्रेंच, तो ये छोटा वाला है, ये भी फ्रेंच कंपनी का ही है। ये वाला हरे रंग का, तो फुल हैवी होते हैं पाइप। तो यहाँ पे बालू रेता ले आके रखे हुए हैं। तो ड्रम में पानी है। चलते हैं अब नीचे वाला मंजिल दिखाएंगे। संधू टावर के सामने काम चल रहा है, गढ़शंकर रोड, नमा शहर में। आप सभी को टायर चाहिए, कोनो कंपनी का लीजिए, सस्ते दामों में मिलेगा गिरन टायर सर्विस के दुकान में। हम नंबर दे देंगे इसी वीडियो में, तो कॉल करिए, आइए टायर खरीदिए। सभी कंपनी का गारंटी के साथ देगा टायर गिरन टायर सर्विस, नमा शहर में। ये अभी सेटरिंग नहीं खुलेगा, 5-7 दिन अभी रुकेंगे, फिर इनको खोल के हटाया जाएगा। तो यहाँ भी काम चलेगा, बढ़िया काम होगा। ऐसे हम बताते रहेंगे क्या काम हर रोज़ हुआ, क्या काम हर रोज़ करेंगे। प्लम्बर का काम है, देखिए पाइप ऊपर तक ले जाकर जोड़े हुए हैं। तो सेटरिंग खुल जाएगा तो अपना काम स्टार्ट कर लेगा प्लम्बर। जाने का रास्ता हुआ, नीचे जाने का सीढ़ी। तो ये तार जो है काले रंग का मेन तार होते हैं। यहाँ पर बिजली जो लगेंगे 3 फेज का लगेगा। ये जो इतना चौड़ाई है ये बीम है, तो बीम पर ही खेला होता है। 3 मंजिल 4 मंजिल बीम पर ही टिकाऊ करते हैं मकान। जब भी आप मकान बनाएं तो बीम ज़रूर हैवी डलवाएं। अब यहाँ से हम नीचे उतरेंगे। ये जो पाइप लगाया गया है, ये पाइप इसी का पानी इसमें गिरेगा तो बाहर जाएंगे। इसी का काम एकदम रेडी है। पाइप थोड़ा ज़्यादा ऊंचा है, इसीलिए जो रोडी है ज़्यादा डालना पड़ता है। कंपनी है फिनोलेक्स पाइप कंपनी। बिहार का है। उसी ने तो सारे ने उधर भी मेरे को पंगा पाया है, इधर भी। उसको बोल रहे थे कि पाइप है ना नीचे कर दो, थोड़ा ऊंचा कर दिया तो रोडी अब ज़्यादा डालना पड़ रहा है। यहाँ जितने भी काम होते हैं फुल हैवी काम होते हैं। और आप सभी आइए गिरन टायर सर्विस के दुकान में। रिंग चाहिए, छोटे छोटे टायर चाहिए, मॉडिफाई कराना है ट्रैक्टर को, तो गिरन टायर सर्विस के दुकान में पहुँचने का प्रयास करें। नंबर दे देंगे, आप सभी कॉल करके पहुँचे। गढ़शंकर रोड, नमा शहर। रोडी का बजरी आ गए, देखिए उतारेंगे यहाँ पूछ कर कहाँ लगाना है।
ये जो पाइप है कोने में, इनमें तार गया हुआ है, मेन तार 3 फेस। देखिए ऊपर दिख रहा है ना, नीचे टाइल लग रहे है, देखिए टाइल है। अभी प्लम्बर का पाइप रखा हुआ है। सभी पाइप है ना फ्रेंच कंपनी का ही है, तो बहुत बढ़िया पाइप होते हैं, मजबूत होते हैं, कोई लीकिंग नहीं होता, कोई इसमें टूटने का डर नहीं। रेडी है ईंट बालू ढूंढने के लिए, कहीं दूर लेके जाना है तो इसमें 100 ईंट आ जाते हैं। देख लीजिए थैला हम बगल कर देते हैं, इसमें 100 ईंट आ जाते हैं। टाइल देखिए कितना चमक रहा है, अभी तो मिट्टी पड़ा हुआ है फिर भी टाइल चमक दे रहा है। इनके ऊपर साफ़ सफाई हो जाएगा, पोछा लग जाएगा तो और अच्छे लगेंगे। तो आप सभी को टायर चाहिए तो गिरन टायर सर्विस के दुकान में आने का प्रयास करें। गढ़शंकर रोड, नवांशहर। आप सभी को सस्ते दामों में मिलेगा टायर और रिम, सभी कंपनी का टायर। इंडिया का नंबर 1 टायर वहीं पे मिलता है। अलायंस, गुडियर, एमआरएफ, अपोलो, ब्राजा, मोटल। अभी काम शुरू हुआ है यहाँ पर, एकदम रेडी हो जाएंगे ना काम, फिर अगली ब्लॉग में हम शेयर करते रहेंगे। हर रोज़ वीडियो हम बना के शेयर करता हूँ यूट्यूब पर। आप सभी भी यूट्यूब पर वीडियो शेयर करें। बाथरूम है तो देखिए टाइल कितना अच्छे लग रहे हैं, हमको तो बहुत अच्छा लग रहा है बड़े भाई। आप सभी को अच्छा लगे तो वीडियो लाइक शेयर करना ना भूलें, सब्सक्राइब करके रखें, बेल घंटी जरूर बजा कर रखें, जल्दी जल्दी हमारा वीडियो आप सभी के पास पहुंच सके। ओ देखिए बड़े भाई कहाँ बैठा हुआ है। चंदू टावर के सामने बिल्डिंग बन रहा है, बगल में मोटर गैरेज भी है। छोटा हाथी का मिस्त्री है, एक छोटा हाथी का मिस्त्री है। ट्राली लगाएंगे, इधर खाली करेगा, रोडी है। आप आधी जगह पीछे आ सकते हैं। 100 रुपया ले लो और चेक करके बैठा रहे बराबर के बीच में उनका बोल चढ़ा है। ट्रैक्टर है प्रीत, आदमी इसमें ओ गलत रखा है, पता नहीं गलत रखा ओ धोनी गलत रखा। हां यार कई बार बात यार के काम बढ़ा दिया मोरे माजी लग जाती है। रख ले यार और कैसे नहीं बना है काट दे। ये है मेन मिस्त्री। ओ चक दे।
लो जी ट्राली हो गए हैं खाली। लिफ्ट वाला ट्राली बहुत शानदार है। वो बचेगा जी वो खराब करना।